घोड़ी बैक ले ले ऐसे और दबा के लेना मेरा क्यों रहा खराब करा हुआ है तो दबा के ले अंदर दो दो चक्कर मार देंगे करेंगे सार कर देनो बैक लिया घोड़ी को नहीं बुलाया बैक लिया होगा उतना मोड़ दो उतना मोड़ लेना घोड़ी मार रखो ना पूरा कौन चढ़ती है घोड़ी को नहीं तो घोड़ी लगे उनकी वजह चढ़ चल दी है